हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करेंगे एक टॉपिक पर जिसका नाम है स्नीजिंग। स्नीजिंग का आपको हिंदी पता ही होगा, जिसको कहते हैं छींकना। तो आपने कभी सोचा कि छींक कैसे आती है? तो चलिए बात करते हैं स्नीजिंग के ऊपर। जो हमारे नोज के अंदर नेजर वो म्यूकस मेम्ब्रेन पाई जाती है, उस वहाँ से जो हमारा म्यूकस सेक्रेशन उसी लेयर पर जाकर कोई भी फॉरेन इरिटेंट्स जैसे कोई डस्ट पार्टिकल्स या पोल्यूटेड या कोई पॉलन जाकर वहाँ पे इरिटेंट की तरह रोल करने बैठ जाता है उस लेयर पे। तो हमारा जो एयर एक्सपर्सन होता है, मतलब एयर में जो होता है उसको बहुत तेजी से उसको क्या करता है बाहर निकालने का प्रयास करता है। उसी रिफ्लेक्शन को हम क्या कहते हैं? स्नीजिंग कहते हैं। बाकी की मोस्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।